जिन लोगों को सर्दियों में बार बार गले में कफ जमा होता है, अगर वो प्रतिदिन लगभग 15 दिन तक गुड़ के साथ अगर अदरक का रस या अदरक यूज करते हैं तो 15 दिन में ही उनको इतना रिलीफ मिल जाता है कि आने वाले 2 से 3 महीने जो सर्दी के रहने वाले हैं आगे, उनमें कफ की शिकायत नहीं होती है। और अगर उन लोगों को शीत के कारण शरीर में दर्द बनता है, जोड़ों में दर्द बनता है, तो गुड़ को अगर शुंठी के साथ मिलाकर ले लेंगे तो उससे उनके जो जोड़ों का दर्द है या किसी भी प्रकार का कोई भी दर्द उनके शरीर में रहता है वो भी ठीक हो जाएगा। तो दो ही पर चीज़ें होती हैं, अगर कफ को सही रखना है तो आप अदरक खाइए और अगर वात को सही करना है तो आपको शुंठी के साथ खाइए। दोनों ही द्रव्य बहुत अच्छे हैं।